हमारे देश में हिंदू सक्सेशन एक्ट 1956 और हिंदू वुमेन्स राइट टू प्रॉपर्टी एक्ट 1937 ये दो ऐसे कानून हैं जो हिंदू महिला के प्रॉपर्टी राइट के मुद्दे से डील करते हैं। और हिंदू वुमेन्स राइट टू प्रॉपर्टी एक्ट 1937 तो खास तौर पर विधवा महिलाओं के हक के लिए बनाया गया है। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं हिंदू सक्सेशन एक्ट 1956 की। हिंदू सक्सेशन एक्ट 1956 में पहले लड़कियों को या महिलाओं को संपत्ति का समान अधिकार नहीं प्राप्त था। फिर 2005 के अमेंडमेंट के बाद ही बेटियों और औरतों को पुरुषों और बेटों के समान ही संपत्ति पर अधिकार प्राप्त हुआ है। तो इस अमेंडमेंट के बाद क्या क्या बदलाव हुए हैं चलिए जानते हैं। हिंदू सक्सेशन एक्ट के 1956 के सेक्शन 14 के तहत हिंदू महिला को उनकी खुद की संपत्ति पर संपूर्ण अधिकार प्राप्त होता है। ये उन संपत्ति की बात करता है जो उस महिला को स्त्री धन में मिला हो या फिर पुरखों द्वारा मिला हो या फिर उनकी खुद की अर्जित संपत्ति या फिर उन्हें पार्टीशन के दौरान मिली हो या गिफ्ट में मिली हो। ऐसी सारी संपत्ति को वो सेल या ट्रांसफर कर सकती हैं बिना अपनी पति और अपने पिता के अनुमति के। सेक्शन 30 ये भी कहता है कि उन्हें ये भी अधिकार प्राप्त है कि वो अपनी सारी संपत्ति को विल में किसी और को ट्रांसफर करके डिस्पोज भी कर सकती हैं। साथ ही एक्ट में ये भी बताया गया है कि ये जरूरी नहीं है कि यदि लड़की की शादी हो गई है तो उसे अपने पिता की संपत्ति पर अधिकार नहीं प्राप्त होगा। लड़की की शादी हुई हो या ना हुई हो, पिता की संपत्ति पर उसे बेटे के समान ही अधिकार प्राप्त होगा। और अगर हम बात करें हिंदू वुमेन्स राइट टू प्रॉपर्टी एक्ट 1937 की, तो उसमें ये क्लियरली बोला गया है कि विधवा महिला को उनकी मृत पति की प्रॉपर्टी पर उतना ही अधिकार प्राप्त होगा जितना कि उनके बेटे का। और यदि उनको कोई बेटा नहीं है तो उस विधवा महिला का उनके मृत पति की संपत्ति पर संपूर्ण अधिकार होगा। पर इसके लिए जरूरी है कि उनके पति ने कोई विल न बनाई हो और उसके पहले ही उनकी मृत्यु हो गई हो। इन सभी कानूनी बदलाव के बाद महिलाओं को पुरुषों के समान ही संपत्ति पर अधिकार भी प्राप्त हो रहा है और समाज में महिलाओं के साथ सही बर्ताव भी हो रहा है। तो दोस्तों, ऐसी ही सभी जानकारियां पाने के लिए जुड़े रहिए लॉ विद शिल्पिका के साथ, बिकॉज आई एम मेकिंग लॉ कॉमन फॉर कॉमन पीपल। थैंक यू सो मच।